चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। कैसे कहते हैं? हे गाइस व्हाट्स अप, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू द चैनल। एक और वीडियो किया के साथ, क्योंकि आज इसका है सेकंड सर्विसिंग, क्योंकि 5 मंथ हो चुके हैं तो डेट भी पार हो रहा था। जुलाई में गाड़ी लिया हुआ था तो अभी चलो भाई पहुंच गए। इसको निकाल लेते हैं, इसकी जरूरत है नहीं। ओवर एंड ऑल आज वो देख लेंगे कि इसका कितना हुआ है, मतलब वो साउंड के लिए भी चेक करवा लेंगे और देखते हैं आज क्या क्या होता है। आपको डिटेल अपडेट में बता दूंगा एंड ऑफ द वीडियो कि क्या क्या इन लोगों ने किया सेकंड सर्विसिंग में। सो प्रॉब्लम्स ऑलरेडी बताया गया है, अभी देखते हैं इन लोगों से किस वजह से। केबिन वाला साउंड इन लोगों का बोलना है कि केबिन वाला साउंड जो आ रहा है वो सीट से ही आ रहा, मतलब ज़्यादातर पॉसिबिलिटी वहीं क्या रहता है। और मैंने अलाइनमेंट वाला भी बताया, अलाइनमेंट वाला इशू है एक, अभी वो लोग फाइंड आउट कर लेंगे वो। इन सब से तो आवाज़ नहीं आता होगा, वो चेक कर रहा हूँ इन्वेंट्री का इशू। अच्छा मुझे ऐसा फील होता है कि ये सीट से वो साउंड आता है, पता नहीं अभी। यह कस्टमर विजुअल गाइड, ठीक। इसमें सबसे पहले तो मैं बताऊंगा आपको कि डिफरेंट व्हीकल्स के बारे में जानकारी दी गई है कि व्हीकल में कौन कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, उनका वर्क क्या होता है। जैसे कूलिंग सिस्टम, तो मैं सिलेक्ट करूंगा तो ये बताएंगे आपको कि कूलिंग सिस्टम में कैसे वर्क होता है। बेसिकली इस ट्यूटोरियल का रीज़न यही है कि आप अपने गाड़ी को अंडरस्टैंड कर सको कि किस तरह से ये वर्क करता है। आप मतलब कोई प्रॉब्लम आया तो आप उसको मतलब ये कर सको, फाइंड आउट कर सको कि अगर मतलब इनसाइड या फिर होता है ना इंजन टाइप में किस टाइप का, बस ये उसी का ट्यूटोरियल है। जी सर। राइट नाउ वो केबिन नॉइस फाइंड करने के लिए टेस्ट ड्राइव भी निकली हुई है। वो टर्न के टाइम मुझे वो सीट में जाना चाहिए, क्योंकि शायद यही सीट से वो वाला आवाज आ रहा है। अभी भैया चला रहे हैं तो अभी साउंड ही नहीं आ रहा है, इसलिए मैंने सीट चेंज किया, क्योंकि मे भी इसी सीट से वो आवाज आता है। पता नहीं, हाँ ये वाला आवाज। तो एक बार वो टेस्ट ड्राइव लेने के बाद ये लोग फिरते जा रहे हैं, क्योंकि इन लोगों का मैकेनिक को उनको समझाना है कि एक्चुअली वो आवाज़ आ कहाँ से रहा है। सो फाइनली सेकंड सर्विसिंग का जॉब वाज डन। तो गाड़ी एकदम नई लग रही है, क्लीन बहुत अच्छी तरह से करते हैं सीरियसली। आपको मैं दिखाता हूँ इंटीरियर वाला कितना अच्छे से इन लोगों ने क्लीन किया।
सेकंड सर्विसिंग भी सेम है, उस वजह से ज़्यादा कुछ आपको प्रॉब्लम अगर आता है तो वो लोग सॉल्व करके देंगे, जो अगर कोई इंटीरियर में इशू है तो। अदर देन दैट ये जो क्लीनिंग ये लोग करते हैं उससे गाड़ी एकदम नहीं लगती है, जैसे हम लोग शोरूम से ले जाते हैं ना, दैट टाइप। इंटीरियर पूरा ये लोग एवरीथिंग क्लीन करते हैं। ये जो ब्लैक पोर्शन है ना, ये जो ब्लैक पोर्शन है, इसको जो वो लोग एक टाइप का लिक्विड जो कि पॉलिश टाइप का ही है, जिसको देने के बाद ना ये ब्लैक पोर्शन प्रॉपर ब्लैक लगता है ना, तो लुक बहुत अच्छा आता है। सी एवरीथिंग लुक एकदम नया वाला लुक आ रहा है। और एक चीज, जैसे बोनेट भी इन लोगों ने क्लीन किया, इंजन गंदा हो जाता है ना, इंजन वाला पार्ट, तो मैं बोनेट वाला भूल जा रहा हूँ कहाँ पे उसका ये है, मैं दिखाता हूँ। अबे खुल जा, बहुत भारी है यार, सीरियसली नहीं उठता है ये। इसको भी पूरा क्लीन किया तो ना, डस्ट से थोड़ा गंदा वाला लुक आता है, तो ये क्लीन करने के बाद बहुत ही प्रीमियम नया लग रहा है। इसका बोनेट बहुत हैवी है सीरियसली। तो ओवरऑल अच्छा ही रहा। अलाइनमेंट का जो मैं प्रॉब्लम बता रहा था, उन लोगों ने चेक किया कि अलाइनमेंट का कोई इशू है नहीं, तो फाइनली जो इरिटेटिंग वाला नॉइस था वो तो चला गया, ये वाले सीट से आ रहा था, तो फाइनली उन लोगों ने सॉल्व कर दिया। रोड्स आर फिल्ड विथ स्टूपिड्स। अभी लो, इसको पहले निकलना है, पूरा रोड इनने जाम कर दिया अभी। अरे चाचा रुक जा, माइलेज देख रहे हो, इससे बड़ा खुशी और क्या हो सकता है। गाड़ी है अभी 80 की स्पीड पे और 23.8 बेस्ट डीजल गाड़ी, दैट्स वाई।